गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, उम्मीद करती हूँ आप भी बिल्कुल ठीक होंगे। चलिए पीते हैं चाय। चाय का टाइम, चाय आ चुकी है हमारी। नरेंद्र बाबू चाय पी रहे हैं। चाय कैसी बनी है? कैसी बनी है चाय? बता दो ना। अच्छी है। भैया ठीक है। हाँ भाई शिवम शर्मा। भैया ठीक है। नहीं, अभी ठीक नहीं हुई, थोड़ी सी खांसी है अभी। खांसी बड़ी अजीब सी है। शुभम शर्मा चाय ले लीजिए। और ये हम तीनों का मॉर्निंग का चाय बिस्किट का टाइम है। और हमारा ऑस्कर कहाँ है? ऑस्कू ले, ऑस्कू। ऑस्कू का कुछ पता ही नहीं है, घूमी घूमी करके आ चुका है और कुछ पता नहीं है। चलिए चाय पीते हैं, आप भी पी लीजिए चाय। आजकल सर्दियों में बड़ी जल्दी ठंडी हो जाती है, तो इसलिए चाय जल्दी से पी ले। पी ले चाय पी ले पहले, बढ़िया बनी अदरक वाली है ना, अदरक वाली चाय है, बहुत टेस्टी टेस्टी। एक एक बिस्किट और एक एक चाय पी जाए। चलिए डॉक्टर साहब चाय ले लीजिए। क्या कर रहे हो? ये हिल क्यों रहे हो? मुझसे बाहर पूछता तुमने लोअर में लोअर होंगे मोटे मोटे यार। सुबह सुबह चाय में बिस्किट को ऐसे डिप करके पिया जाए तो ये बहुत टेस्टी लगती है। पता नहीं डिप करके पियो। हाँ आपके लोअर होंगे, देखो कहाँ पे है। अरे भाई लोअर पहनने शुरू करो, निक्कर में तो ठंड लगती है, मौसम ठंडा हो चुका है अब। आपको नहीं लगती? शुभम ने तो लोअर शुरू कर दिए, जैकेट भी शुरू कर दिए। इसका रोटी खाने का टाइम, और रोटी ऐसे हाथ से ही ले लेके खाएगा। अपने आप जब खाता है ना तो घूमता रहता है उसे लेके पहले। इधर घूमेगा उधर घूमेगा, और ऐसे हाथ से खिला दो, खाली सूखी रोटी खा जाएगा बेचारा। मेरा बिट्टू होती खा रहा है, देखो जी, देखो कैसे होती खा रहा है मेरा लड्डू। ऐसे होती खाता है मेरा लड्डू। ये तो मेरा प्यारा लड्डू है, मेरा लड्डू बड्डू है, मेरा लड्डू बड्डू है। और मेरी छोनी मोनी है, मेरी छोनी मोनी है। ये देखो ये देखो ये देखो, सूखी रोटी खा लेनी है, कुछ भी मत लगाओ। चाहे मलाई लगी तो ये। अच्छा मलाई लगी हुई है, और थोड़ी थोड़ी मलाई, पापा कह रहे हैं मलाई लगाई है, तभी इतनी जल्दी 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 खाता जा रहा है। मैंने सोचा सूखी रोटी खा रहा है, पापा थोड़ी सी मलाई लगा के लाए हैं। लड्डू ने मलाई लगा के खा ली होती, छूना होती खा ली, बिछूनी ने होती खा ली। और ये ले ये पापा आए चीजी लाए, पापा आए चीजी लाए। चलो पापा आए, तेरे लिए चीजी लाए। क्या लाए ऑस्की के लिए? ऑस्कर के लिए क्या लाए? वो सोता सोता भी उठ उठ के देख रहा है कि मेरे लिए क्या आया है। पापा कुछ नहीं लाए, सुना, पापा कुछ नहीं लाए। बुखार ठीक हो जाता है ना जब, तो उसके बाद खांसी ज़रूर हो जाती है। तो उसके लिए मैं ये बना रही हूँ, मैं अदरक का रस। अदरक को मैं कद्दूकस कर रही हूँ और इसका रस निकाल के साथ में शहद मिला के वो पीना चाहूँगी। क्योंकि देखो आवाज़ से भी आपको लग रहा होगा कि खांसी हो रही है। खांसी होती है ना तो बड़ा छाती में दर्द होता है,
इसलिए मैंने कहा और अभी दवाइयाँ या कुछ और लेने से बेटर है कि मैं इसका यही इलाज करूं घरेलू, वो ज़्यादा ठीक रहता है। तो हमारे इसके घरेलू जितने भी नुस्खे होते हैं वही फ़ायदेमंद होते हैं। ये देखो, ये रस निकला है ना, इतना हमारे लिए बहुत है, ये आधा चम्मच। और इसमें हमने आधा चम्मच ही शहद मिलाना है। ये हम इसमें आधा चम्मच शहद मिला दिया। बस इसको हमने अभी मैं सोई हुई थी तो मेरे को बड़ी जोर से खांसी हो गई थी। फिर मैंने कहा यार क्या करूं, दवाई लाऊं क्या करूं, लेकिन नहीं, मुझे मैंने कहा घर में अदरक भी होता है आजकल तो, और शहद भी है, चलो मैं यही बना के इसी का करते हैं नुस्खा। तो देखते हैं कितना कारगर होता है। अच्छे से मिला लेना है इसको, तो आपको ज़रूर इससे फ़ायदा मिलता है। मैं पहले भी करती रही हूँ और मेरे को इससे, अब देखो ये ऐसे ये रस बन गया है, ये चम्मच भर हो गया है। आधा चम्मच हमारा वो हो गया अदरक का रस, और आधा ही चम्मच मेरा शहद हो गया। अब मैं दिखाती हूँ इसको, मैं पीने लगी हूँ। चलिए, ये मैंने आपको दिखाया है बनाया हुआ, अब इसको मैं पी लेती हूँ। अदरक का रस है तो बड़ा कड़वा, लेकिन एक सांस में पी जाओ अदरक, और इसीलिए उसमें शहद मिलाया जाता है, थोड़ा मीठा हो जाए तो ज़्यादा कड़वा ना लगे, क्योंकि खाली अदरक का रस तो पी ही नहीं सकते। लेकिन हाँ, जब से मैंने अदरक का रस पिया है मुझे खांसी नहीं आई तब से, तो देखो फ़ायदा करता है। एक बार और पीऊँगी, मतलब एक दिन में 3 बार पीने का जरूर प्रावधान बनाएं। तो मम्मी की तबीयत हो गई है खराब, मैं जा रही हूँ मम्मी का पता करने के लिए। तो आइए चलते हैं, मम्मी की तबीयत देखते हैं कैसी है, क्या हुआ है, क्योंकि एक बार सुबह फ़ोन किया था तो तबीयत खराब थी, और अभी फिर से फ़ोन किया तो तबीयत खराब है। तो बाहर थोड़ा सा हल्का सा मौसम ऐसा ही है, तो मैंने कहा अभी स्वेटर या उसका मौसम तो है नहीं, तो मैं श्रग पहन लेती हूँ फुल स्लीव्स का। तो चलते हैं हम।